अच्छा लग रहा है। बेटर लग रहा है। हाथ दोनों उठा के देखिए अभी। इस वाले हाथ को दीजिए मुझे, पकड़िए, इसको पकड़िए। हल्का है कुछ? पैर में अभी दर्द कैसा है? पैर में काफी अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है, दर्द कम हो गया ना अभी? ये छोटा हो गया है, इस तरफ ज्यादा ऊपर चढ़ गया है, इस तरह से। मैं बस यस मैम, क्या क्या दिक्कत आ रही है आपको अभी? सर मेरे पैर में दर्द होता है। पैरों में दर्द हो रहा है? कमर में और गर्दन में। कमर में और गर्दन में, दोनों में दर्द हो रहा है। कब से है मैम? 2 दिन से तो ना गर्दन से सोया नहीं जा रहा। गर्दन घूम नहीं रही है बिल्कुल? ऐसे दर्द यहाँ से ऐसे बहुत ज्यादा खिंचाव हो रहा है, गर्म भी रहता है यहाँ से पीछे। गर्म रहता है। हाथ दिखाइए एक बार, पकड़िए इसको टाइट, इस वाले को भी पकड़िए, दबाइए। इसमें थोड़ी सी पावर कम लग रही है। दर्द किस तरफ ज्यादा है? इसमें हो रहा है। इसमें ज्यादा है, ये वाला कम लग रहा है थोड़ा सा। पैर में दर्द कब से हो रहा है मैम? सर 2 महीने हो गए इसमें दर्द। कुछ झंझनाहट चलती है? चलता सूनापन रहता है बिल्कुल। सूनापन आ जाता है पैर? यहाँ से लेके यहाँ तक बिल्कुल सूना रहता है। काम करने पे, बैठने पे, बैठने में, और अभी कभी एड़ी पे जोर रहता है ना तो सूना रहता है बिल्कुल। एड़ी पे जोर? हाँ, सूना रहता है। हम इसका एक अलाइनमेंट करते हैं, बॉडी को वापस देख लीजिए ना, कंप्रेशन इस तरह से डिस्क रहती है अपनी, वो डिस्क जब दबती है तो वो चलता हुआ दर्द, बहता हुआ दर्द अपने को शुरू हो जाता है। तो इसको अपन एक सेट करते हैं, सेट करके फिर देखते हैं अपने को क्या बदलाव होता है। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। मैडम दर्द कौन से पैर में ज्यादा जाता है? इसमें जा रहा है, ये छोटा हो गया है, इस तरफ ज्यादा ऊपर चढ़ गया है, इस तरह से। इसको अलाइन कर लेते हैं, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे मैम। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज करेंगे मैम। सांस लेंगे मैम, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे पैर। कौनी खोलेंगे, नीचे लाएंगे हाथ, सांस लेंगे, छोड़ देंगे, ढीला छोड़ेंगे मैम। बस कौनी खोलेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज करेंगे मैम। धीरे धीरे उल्टा। यहाँ कोई दर्द है मैम? ये वाला दर्द है यहाँ पे। L5 S1, L4 L5 दोनों वर्टिब्रा इनके पिंच है, और इससे इनको जो दर्द है वो रेटिकुलोपैथी होके यहाँ ग्लूट्स में और ग्लूट से पैर में नीचे चला जा रहा है। ठीक है, बिल्कुल हल्का छोड़ देंगे शरीर को मैम। फर्स्ट सिटी जंक्शन, सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, छोड़ेंगे, रिलैक्स। सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, ढीला करेंगे मैम, पैर लूज करेंगे, लूज। दिस साइड हाई, दिस साइड लो। ढीला करेंगे मैम शरीर बिल्कुल। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। ये वाला पैर को फोल्ड करेंगे मैम, इस पैर को आगे लाएंगे, आगे ढीला छोड़ देंगे, गर्दन उधर घुमा देंगे मैम, बिल्कुल ढीला रखेंगे यहाँ से, फ्री, और फ्री करेंगे मैम। सांस लेंगे मैम, छोड़ देंगे, लूज करेंगे शरीर लूज। हल्का करेंगे शरीर। सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, रिलैक्स। एक बार और सांस लेंगे, छोड़ेंगे। ये वाला हाथ देंगे मैम, सांस लेंगे, ये वाला हाथ देंगे, सांस लेंगे, इस हाथ को यहाँ रखेंगे मैम,
सांस लेंगे, सही है। गेट अप, खड़े होंगे एक बार, हल्का सा हाथ खोलेंगे, मेरे हाथ के ऊपर आपकी उंगलियां लॉक करेंगे, कस लेंगे, कौनी पास ले लेंगे, कौनी नीचे पास, सांस लेंगे मैम, एक वॉक करके। अच्छा लग रहा है। बेटर लग रहा है। हाथ दोनों उठा के देखिए, अभी इस वाले हाथ को दीजिए मुझे, पकड़िए, इसको पकड़िए, हल्का है कुछ? पैर में अभी दर्द कैसा है? पैर में काफी अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है, दर्द कम हो गया ना अभी, ठीक हो जाएगा।